बड़े बुजुर्गों द्वारा बताई गई 100 साल पुरानी ध्यान देने योग्य बातें समय निकालकर अवश्य सुने। सर्दियां लगभग खत्म हो चुकी हैं और अब गुलाबी धूप से मौसम में गर्माहट आनी शुरू हो गई है। इस बदलते मौसम में सर्दी, जुकाम और गले में खराश होना आम बात होती है। ऐसे में बार बार दवाएं लेना सही नहीं माना जाता है। देसी नुस्खे बड़ों से लेकर बच्चों तक के लिए फायदेमंद रहते हैं और इनके कोई ख़ास साइड इफ़ेक्ट भी देखने को नहीं मिलते हैं। अगर आप भी खराश और खांसी जैसी समस्याओं से परेशान हैं तो दादी नानी के सुझाव कुछ पुराने नुस्खे काम आ सकते हैं। बदलते मौसम में दिनचर्या और खान पान में भी बदलाव आता है और वहीं ठंड गर्म टेम्परेचर की वजह से जुकाम के साथ ही गले में खराश, दर्द की समस्या भी काफ़ी परेशान करती है। तो चलिए जान लेते हैं कुछ नुस्खे जो आपको इन समस्याओं से राहत दिला सकते हैं। नंबर 1, शहद और अदरक का नुस्खा। गले में खराश, खांसी, सीने में जकड़न जैसी समस्याओं में अदरक और शहद काफ़ी फायदेमंद रहते हैं, क्योंकि इन दिनों ही चीज़ों में एंटी बैक्टीरियल गुण होते हैं जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन से बचाते हैं और गले के दर्द और सूजन से भी राहत मिलती है। इसके लिए अदरक का रस 1 छोटे चम्मच और थोड़ा सा शहद मिलाकर सोने से पहले ले सकते हैं तो काफ़ी राहत मिलती है। यह नुस्खा सूखी खांसी में काफ़ी आराम दिलाता है। नंबर 2, नमक के पानी से करें गरारे। गले में दर्द और खराश से राहत पाने के लिए नमक के गुनगुने पानी से गरारा करना सबसे पुराने नुस्खों में से एक है। अगर आपके भी गले में खराश है तो दिन में 3 से 4 बार नमक के गुनगुने पानी से गरारा करने से राहत मिलेगी। नंबर 3, लौंग, अदरक, तुलसी का बना काढ़ा पिएं। पुराने समय से ही खराश, खांसी और जुकाम जैसी समस्याओं के लिए लौंग, अदरक और तुलसी का बना काढ़ा काफ़ी फायदेमंद माना जाता है। इन तीनों ही चीज़ों में औषधीय गुण पाए जाते हैं। इसमें स्वाद के लिए हल्का सा नमक डाल सकते हैं जो कफ को हटाने का भी काम करेगा। नंबर 4, भुनी हल्दी दिलाएगी जल्द आराम। खांसी और गले की खराश से परेशान हैं तो थोड़ी सी हल्दी को हल्की आंच पर भून लें और इसे गुनगुने पानी के साथ ले सकते हैं। इससे काफ़ी जल्दी आराम मिलता है। हल्दी में पाए जाने वाले गुण रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन को कम करने में कारगर होते हैं। वहीं अगर बार बार खांसी आ रही है तो 2 लौंग को कुछ देर दांत के नीचे दबाकर रखने से आराम मिलता है। दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। Thanks for watching.